નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાશાળામાં ધોરણ છની જે નવી સ્વ અધ્યયન પોથી આવી ચૂકી છે આપણી ચેનલ ઉપર જેના ભાગ નંબર પાંચ હિન્દી વિષયના પાઠ નંબર ત્રણ જરા મુસ્કુરાઈએ તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયોની અંદર જોઈશું તેમની સ્વઅધ્યયન પોનું પોસ્ટર પણ અહીં આપેલ છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો आई से से। तुमने તેમનો સારાંશ પણ આપેલ છે જોઈએ પ્રશ્ન નંબર 1 સામાયિકો અખબારો મેસે ચટકુલે پڑھیએ ઓર ઉનહે કાટકર નીચે دیے گئے બોક્સ મેં ચિપકાયે તો અહીં જોઈએ પેલું ચટકુલે આપેલું છે અમિત સે પહલવાન સે કમાલ હે ભાઈ 4 5 સાલ પહેલા ભી તુમને અપની ઉમરા 32 વર્ષ બતાઈ થી ઓર આજ ભી અપને ઉમરા 32 વર્ષ હી બતાતે હો पहलवान हम पहलवान है जो एक बार कह देते हैं उस पर अटल रहते हैं अपनी बात से पीछे नहीं हटते તેવી ही तरह बीजू चुटकुले से अंकल से आरती तुमने अकबर वाले का बिल देखा है आरती से अंकल क्या शहर में लोग बिलों में भी रहते हैं त्रिभुज चुटकुले सुरेंद्र से नवनीन नवीन इंसान की नज़र ज़्यादा तेज़ है या जानवर की नवीन से जानवर की सुरेंद्र से यह तुम कैसे कह सकते हो नवीन क्योंकि जानवर कभी चश्मा नहीं पहनते चार नंबर नौ चुटकुल्ले नौकर मालिक आप एक साथ दो दो रोटियां क्यों खाते हैं मालिक डॉक्टर ने मुझे डबल रोटी खाने को कहा है પ્રશ્ન નંબર બે સ્કેન કર કે મજેદાર ચૂટકુલે શૂન્ય ઓર પસંદ આવ્યા હોવા એક ચૂટકુલ્લા લીખીએ અહીં જે તમને સ્કેનર આપેલું છે જે સ્કેનરમાં સ્કેન કરી અને જે ચૂટકુલ્યા આવે તે તમને જે પસંદ હોય તે ચૂટકુલ્ય અહીં તમારે લખવાનું છે મેં અહીં ડાક્ટર અને મરીજ વિશેનું ચૂટકુલ્ય લખી અને અહીં તમને આપેલ છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો પ્રશ્ન નંબર ત્રણ ઠાકા માર્કર હસો ઓર સૌ સાલ જીઓ કેશે ઈસ વિષય પર કક્ષામાં હોઈ ચર્ચા કે સાથ આધાર પર આઠ દસ વાક્ય લખીએ તો અહીં શિક્ષક અને તેમના રમેશ સાથે અને મધુર સાથે જે અહીં વાતો થઈ છે તે વાતો અહીં તમને લખી અને આપેલી છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો અને તમે તમારા પુસ્તકમાં પણ સુંદર અક્ષરે લખી શકો છો વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ ત્રણથી આઠની જે નવીસ વાધ્ય પરથી આવી ચૂકી છે બે હજાર ચોવીસ પચીસ જેમાં બધા જ ભાગના તમામ વિષયના સોલ્યુશનની પીડીએફ અને બુક તમે મેળવી શકો છો બુક મેળવવા માટે આ કોન્ટેક નંબર પર કોન્ટેક કરી શકો છો અને પીડીએફ આપણી એપ્લિકેશન ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ પરથી મેળવી શકો છો પ્રશ્ન નંબર ચાર ઉદાહરણ કે અનુસાર શબ્દો કા ચાર ચાર વાક્ય મેં પ્રયોગ કી છીએ नंबर एक जंगल जंगल में बहुत से जानवर रहते हैं हमें जंगल को साफ और सुरक्षित रखना चाहिए जंगल की हरियाली मन को शांति देती है मेरे पिताजी ने हमें जंगल की शेर करवाई नंबर बे डॉक्टर डॉक्टर बीमार लोगों का इलाज करते हैं मेरी तबीयत खराब होने पर मैं डॉक्टर के पास गया डॉक्टर ने मुझे दवाइयाँ दी और आराम करने की सलाह दी इसकी हर किसी को डॉक्टर की बात माननी चाहिए नंबर त्रन पाठशाला मैं अपनी पाठशाला रोज समय पर जाता हूँ हमारी पाठशाला में कई अच्छे शिक्षक हैं। पाठशाला में हमें अनुशासन सिखाया जाता है हमारी पाठशाला में हर साल वार्षिक उत्सव होता है नंबर चार गाँव मेरा गांव बहुत सुंदर और शांत है गांव में लोग एक दूसरे की मदद करते हैं हमारे गांव में एक बड़ी झील है मैं गर्मियों की छुट्टियों में अपने गांव जाता हूँ नंबर पाँच पुलिस पुलिस हमारे समाज की सुरक्षा करती है चोरी होने पर हम पुलिस से मदद मांगते हैं पुलिस हमेशा अपराधियों को सजा दिला दिलाने का प्रयास करती है हमें पुलिस के काम का सम मान करना चाहिए प्रश्न पाँच अ मुहावरे का अर्थ देखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए नंबर एक नेक रास्ते पर चलना सच्चाई के मार्ग पर चलना हमें हमेशा नेक रास्ते पर चलना चाहिए नंबर बी फूला ना समाना अत्यधिक खुशी महसूस करना परीक्षा में उवल आने पर वह खुशी के मारे फुलाना समाया नंबर पीठ प्रशंसा करना अच्छे प्रदर्शन के लिए कोच ने खिलाड़ी की पीठ ठोकी नंबर चार नाक में दम करना बहुत परेशान करना शरारती बच्चों ने शिक्षक की नाक में दम कर दिया नंबर पांच खून पसीना एक करना बहुत मेहनत करना अपना भविष्य के लिए उसने खून पसीना एक कर दिया प्रश्न पाँच ब नीचे दिए गए परिचय में से मुहावरे ढूंढिए और उनके अर्थ देखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए तो जो ये आपने ते मुहावरे नंबर एक आंखों का तारा बहुत प्यारा गौरव अपनी माँ की आंखों का तारा है नंबर बे कमर कसना अच्छी तरह तैयार होना। मैंने भी प्रतियोगिता में जीतने के लिए कमर कस ली है नंबर ईद का चांद होना बहुत दिन बाद मिलना आजकल तुम ईद के चांद हो गए हो दिखाई नहीं देते नंबर चार आस्तीन का साथ मित्र बनकर शत्रु जैसा व्यवहार करा करना मैंने मनोज पर पूरा विश्वास किया लेकिन वह दिन का साफ निकला नंबर पाँच नजर चुराना किसी का ध्यान न जाए इस तरह काम करना अपराधी पुलिस की नज़र चुरा कर भाग गया नंबर छह आग बबूला होना बहुत क्रोधित होना नौकर से गुलदस्ता टूट जाने पर मालकिन आग बबूला हो गई प्रश्न छः नीचे दिए गए कहावतों का अर्थ स्पष्ट कीजिए नंबर एक जो गरजते हैं वो बरसते नहीं जो डिग मारते हैं वे काम नहीं कर सकते नंबर त्रन आसमान से गिरा खजूर में अटका एक के बाद एक विपत्ति में फेंसना नंबर त्रन जैसी करनी वैसी भरनी जो जैसा करता है उससे उसी के अनुसार फल भुगतना पड़ता है नंबर चार अकल बड़ी या बहस बुद्धि और बल में से बुद्धि का महत्व अधिक है नंबर पाँच आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास का अच्छा काम छोड़कर महत्वहीन काम में लग जाना प्रश्न नंबर सात रेखांकित शब्दों के लिंक बदलकर वाक्य फिर से लिखे नंबर एक मेरे दादाजी यात्रा पर गए हैं मेरे दादी जी यात्रा पर गई है नंबर बी एक आदमी ने मुझसे कहा एक औरत ने मुझसे कहा नंबर तरह लेखक कहानी लिख रहा है लेखिका कहानी लिख रही है नंबर चार मेरा मालकिन का स्वभाव बहुत अच्छा है मेरे मालकिन का स्वभाव बहुत अच्छा है नंबर पाँच बारिश को देखकर मोर नाचने लगा बारिश को देखकर मोरनी नाचने लगी जंगल में शेर दहाड़ रहा है जंगल में शेरनी दहाड़ रही है नंबर सात सेठ दुकान में बैठे है सेठानी दुकान में बैठी है नंबर आठ अध्यापक पढ़ रहे है अध्यापिका पढ़ रही है नंबर नौ पंडित रामायण सुनाने लगे पंडिताइन रामायण सुनाने लगी नंबर दस लड़का दुकान के पास खड़ा है लड़की दुकान के पास खड़ी है इतना कीजिए જે તમને અહીં આપેલું છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિષયની નવી સ્વ અધ્યયન પોથીના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોની જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે